बोले बम बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम बम। बम बोले बम बोले बम बोले बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम बम, बम बोले। नमामीशमीशान निर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपं निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिदाकाशमाकाशवासं भजेऽहम्। बम बोले बम बोले बम बोले बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम बम, बम बोले। निराकार ओंकार मूलं तुरीयं गिराज्ञानगोतीतमीशं गिरीशं करालं महाकालकालं कृपालं गुणागार संसार पारं नतोऽहम्। बम बोले बम बोले बम बोले बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम बम, बम बोले बम। तुषारार्धिसङ्काशघोरं गम्भीरं मनोभूतकोटिप्रभाशेषशरीरं स्फुरन्मौलिकल्लोलिनीचारुगङ्गा लसद्बालबालेन्दुकण्ठे भुजङ्गा। बम बोले बम बोले बम बोले बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम। चलत्कुण्डलं सुभ्रुनेत्रं विशालं प्रसन्नाननं नीलकण्ठं दयालं मृगाधीशचर्माम्बरं मुण्डमालं प्रियं शङ्करं सर्वनाथं भजामि। प्रचण्डं प्रकृष्टं प्रगल्भं परेशं अखण्डम् अजं भानुकोटिप्रकाशं त्रयःशूलनिर्मूलनं शूलपाणिं भजेऽहं भवानीपतिं भावगम्यम्। बम बोले बम बोले बम बोले बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम। कलातीत कल्याण कल्पान्तकारी सदा सज्जनानन्ददाता पुरारी चिदानन्द सन्दोह मोहापहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन्मथारी। न जावत् उमानाथ पादारविन्द व्रजन्तीह लोके परावा नराणां न तावत् सुखं शान्ति सन्तापनाशं प्रसीद प्रभो सर्वभूताधिवास। न जानामि योगं न मम नैव पूजा नतोऽहं सदा सर्वदा शम्भो तुभ्यं। जराजन्मदुःखौघतः तप्यमानः प्रभो पाहि आपन्नमामेष शम्भो। प्रभो पाहि आपन्नमामेष शम्भो। प्रभो पाहि आपन्नमामेष शम्भो। बम बोले बम बोले बम बोले बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम बम, बम बोले बम बोले बम बोले बम, बम बोले बम बोले बम बम बम। रुद्राष्टकमिदं प्रोक्तं विप्रेण हरतोषये। ये पठन्ति नरा भक्त्या तेषां शम्भुः प्रसीदति। प्रसीदति। श्रीमद्भागवत महापुराणाय नमः। पुराण पुरुषोत्तमाय नमः। आरार्तिक्यम्। श्री भागवत भगवान की है आरती, पापियों को पाप से है तारती। श्री भागवत भगवान की ये आरती, पापियों को पाप से है तारती। ये अमर ग्रंथ, जे मुक्ति पंथ, जे पंचम वेद निराला, नव ज्योति जगाने वाला। नव ज्योत जगाने वाला, नव ज्योत जगाने वाला। हरि नाम यही, हरि धाम यही। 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 जग मंगल की आरती, पापियों को पाप से है तारती। श्री भागवत भगवान की ये आरती, पापियों को पाप से है तारती। ये शांति गीत पावन पुनीत, पापों को मिटाने वाला, हरि दर्श कराने वाला। हरि दर्श कराने वाला, हरि दर्श कराने वाला। ये सुख करनी, ये दुख हरनी। ये सुख हरनी, ये दुख हरनी। ये मधुसूदन की आरती, पापियों को पाप से है तारती। श्री भागवत भगवान की ये आरती, पापियों को पाप से है तारती। ये मधुर बोल जगबंद खोल, सन्मार्ग दिखाने वाला, बिगड़ी को बनाने वाला। बिगड़ी को बनाने वाला, बिगड़ी को बनाने वाला। श्री राम जही घनश्याम जही। श्री राम जही घनश्याम जही। हे प्रभु महिमा की आरती, पापियों को पाप से है तारती। श्री भागवत भगवान की ये आरती, पापियों को पाप से है तारती। शुद्धजलेन शीतलीकरण मंत्र पुष्पांजल्यः। ॐ नानासुगन्धिपुष्पाणि यथा कालोद्भवानि च, पुष्पाञ्जलिर्मया दत्तो गृहाण परमेश्वर। पुराण पुरुषोत्तमाय नमः, वेद व्यासाय नमः, मंत्र पुष्पांजलिं समर्पयामि। ॐ यः स्वानुभावश्रुतिसारमेकम् अध्यात्मदीपमतितितीर्षतां तमन्दम् संसारिणां करुणयाह पुराणगुह्यं तं व्याससूनुमुपयामि गुरुर्मुनीनाम्। बोल भागवत महापुराण की जय। तो सबसे अपने आसनों पर विराजमान हो जाएंगे। अब हम जो भागवत के आज की जो भगवान की शेष लीलाएं हैं, वृंदावन में जो भगवान ने शेष लीलाएं की, उसके बाद मथुरा में जाकर के, तो उनका श्रवण करेंगे। भगवान की रासलीला का श्रवण करेंगे। सभी अपने मन में गोविंद को बिठा करके आज की कथा का श्रवण करेंगे। जय श्री राधे, जय श्री राम। स्वस्ति श्री गणेशाय नमः। श्री सरस्वते नमः। श्री सद्गुरु चरण कमलेभ्यो नमः। श्री परमात्मने नमः। यं प्रव्रजन्तमनुपेतमपेतकृत्यं द्वैपायनो विरहकातरया जुहाव। पुत्रेति तन्मयतया तयोर्वेणुनादेन तं सर्वभूतहृदयं मुनिमानतोऽस्मि। ध्येयं सदा परिभवघ्नमभीष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चि नो तं शरणम्। भृत्यार्तिहं प्रणतपालभवादिपोतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दम्। वंशी विभूषितकरान्नवनीरदाभान् पीताम्बरादरुणबिम्बफलाधरोष्ठात् पूर्णेन्दुसुन्दरमुखादरविन्दनेत्रान् कृष्णात् परं किमपि तत्त्वहं न जाने। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमम्। देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। सच्चिदानन्दरूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रयविनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नमः। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनम्। देवकी परमानन्दं श्रीकृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविन्दाय नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिम्। यत्कृपा त्वहं वन्दे परमानन्दमाधवम्। यत्कृपा त्वहं वन्दे परमानन्दमाधवम्। नमोऽस्त्वन्ताय सहस्रमूर्ति सहस्रपादाक्षि शिरोर्वावहे। सहस्रनाम्ने पुरुषाय शाश्वते सहस्रकोटि युगधारिणे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरम्। तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। तस्मै श्री गुरुवे नमः। अतुलित बलधामं हेमशैलवदेहं दनुजवन कृशानुं ज्ञानिनां अग्रगण्यम्। सकल गुण निधानं वानराणामधीशं रघुपति प्रिय भक्तं वात जातं नमामि। या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो। मेरा मुझ में कुछ नहीं, जो कुछ है सो तेरा। तेरा तुझको सौंपते प्रभु क्या लागेगा मेरा। हमने अपने आप की सौंप दी तुमको डोर। आगे मर्जी आपकी, प्रभु ले जावो जिस ओर। हरि ले जावो जिस ओर। जय जय श्री राधा रमण, जय जय नवल किशोर, जय गोपी चित चोर प्रभु, जय जय माखन चोर। जय गोपी चित चोर प्रभु, जय जय माखन चोर। बोलिए भागवत महापुराण की जय। सद्गुरुदेव भगवान की। बोलिए शुकदेव जी महाराज की। अनंत बलवंत भगवंत हनुमंत लाल की। बोलिए शंकर भगवान की। जयकारा शेरां वाली दा, बोलो सांचे दरबार की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम। परम मंगलमय परात्पर अखिलेश्वरा, कारण करुणा वरुणालय, भक्त वंचित कल्पतरु श्री सच्चिदानंद पारब्रह्म परमेश्वर की ये वाङ्मय प्रतिमूर्ति श्रीमद् भागवत महापुराण, उपस्थित समस्त प्रभु चरणानुरागी, भक्तिमयी स्नेहमयी मातृशक्ति, भगिनी शक्ति, पितृशक्ति, मंच पर आसीन संगीत वृंद, आचार्य वृंद, पूज्य माता श्री, यहाँ तक भी इस कथा का प्रचार प्रसार मीडिया के माध्यम से, लाउडस्पीकर के माध्यम से हो रहा है। जो भी इस कथा का लाइव दर्शन कर रहे हैं, सुन रहे हैं, सबको मेरा जय श्री कृष्ण, जय श्री राम। सिया राम मैं सब जग जानी, करूँ प्रणाम जोरी जुग पानी। इस भाव से सबका वंदन करते हुए आज इस व्यास मंच से ये जो भागवत की सुंदर पवित्र अमृत गाथा साप्ताहिक अनुष्ठान के रूप में पलौड़ा के इस निज क्षेत्र सुरक्षा विहार में माँ चंडी के पावन दरबार में साप्ताहिक अनुष्ठान के रूप में ये जो कथा चल रही है, आज हम सब छठे दिवस में प्रवेश कर चुके हैं। आज का दिन है और कल कथा को विश्राम है। जितना समय ठाकुर जी की कृपा से मुझे और आपको प्राप्त हुआ, उसके अनुसार भागवत की कथा चल रही है। भागवत तो अथाह सागर है, समुद्र है। आप जितने डुबकियां लगाओगे, उतने ही मोती चुन सकते हैं। इस कलिकाल में भगवान के लिए इंसान के पास समय नहीं है। इतनी दौड़ धूप लगी है हर एक को, और हर बंदा परेशान है, बेचैन है। चैन कैसे मिले? चैन तो भगवान के नाम से ही मिलेगा। चाहे कितनी दौड़ लगा लो, दिन दुगना रात चुगनी कर लो, लेकिन सुख आनंद अगर पाना है तो भगवान की शरण में आना ही पड़ेगा, सर झुकाना ही पड़ेगा, क्योंकि भगवान के नाम के बिना चैन मिलने वाला नहीं है। बड़े बड़े चक्रवर्ती सम्राट, जिनके पास कोई किसी वस्तु की कमी नहीं थी, आखिर वो भी एक दिन अपने साम्राज्य को छोड़ करके, अपने राजपाट को छोड़ करके भगवान की शरण में गए, तब जाकर के उनको चैन मिला, तब जाकर के उनको आनंद मिला। जीवन आनंदमय करना है तो भगवान की शरणागति में आना ही पड़ेगा। डोगरी च आखदे, पूरा डाला डाला फिरी आओ ना, वृक्ष दे उप्पर चढ़ियै पूरी डाली डाली उप्पर फिरियै आखिर फिर मुंढ दा उतरना पौंदा ऐ। सुख की मूलता भगवान का नाम है। जिसके पास हरिनाम का खजाना है, हरिनाम की दौलत है, संसार में वही व्यक्ति सुखी है, वही व्यक्ति धनवान है, उसी का जीवन आनंद में है। कबीरा सब जग निर्धना, धनवंता नाही कोय, धनवंता सो ही जानिए जिसके पास राम नाम धन होए, जिसके पास हरि नाम की दौलत है, भगवान का नाम है, वही संसार में दुखी है, अन्यथा ये संसार सब दुखी है। ब्रह्मानंद जी ने अपनी भजन माला में कुछ शब्द भजन के रूप में पिरोए हैं। आइए, उनका स्मरण करते हुए आज छठे दिवस की कथा को आगे ले चलें। हरि भजन बिन सुख नाही रे, नाही रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। हरि भजन बिना सुख नाही रे, नाही रे, नाही रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। हरि भजन बिना सुख नाही रे, नाही रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, क्यों बिरथा भटकाई रे। हरि भजन बिना सुख नाही रे, सुख नाही रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। काशी गया द्वारिका जावे, काशी गया द्वारिका जावे, काशी गया द्वारिका जावे, काशी गया द्वारिका जावे। चार धाम तीर्थ फिर आवे, चार धाम तीरथ फिर आवे, चार धाम तीर्थ फिर आवे, चार धाम तीर्थ फिर आवे। मन की मैल न जाई रे, मन की मैल न जाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। भजन बिना सुख नाही रे, भजन बिना सुख नाही रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। छाप तिलक बहु भांत लगावे। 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 सिर पर जटा विभूति रमावे। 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 हिरदे शांति न आई रे, हिरदे शांति न आई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। भजन बिना सुख नाही रे, भजन बिना सुख नाही रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। वेद पुराण पढ़े बहुबारी। वेद पुराण पढ़े बहुबारी। वेद पुराण पढ़े बहुबारी। वेद पुराण पढ़े बहुबारी। खंडन मंडन उमर गुजारी। खंडन मंडन उमर गुजारी। खंडन मंडन उमर गुजारी। खंडन मंडन उमर गुजारी। बिरथा लोक भड़ाई रे, बिरथा लोक भड़ाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। भजन बिना सुख नाही रे, भजन बिना सुख नाही रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। हरि बोल। जय हो। चार दिवस जग बीच निवासा। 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 ब्रह्मानंद छोड़ इह सब आशा। ब्रह्मानंद छोड़ ये सब आशा। ब्रह्मानंद छोड़ सब आशा। ब्रह्मानंद छोड़ सब आशा। प्रभु चरणन चित लाई रे, हरि चरणन चित भुलाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। हाँ, भजन बिना सुख नाही रे, भजन बिना सुख नाही रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। हरे रामा, हरे रामा, राम रामा, हरे हरे। हरे रामा, हरे रामा, राम रामा, हरे हरे। जय हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, हरि बोल। कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। जय हरे रामा, हरे रामा, राम रामा, हरे हरे। हरे रामा, हरे रामा, राम रामा, हरे हरे। हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, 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 हरे हरे। जय हरे रामा, हरे रामा, राम रामा, हरे हरे। हरे रामा, हरे रामा, राम रामा, हरे हरे। हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे रामा, हरे रामा, राम रामा, हरे हरे। हरे रामा, हरे रामा, राम रामा, हरे हरे। हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, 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 हरे हरे। हरे रामा, हरे रामा, राम रामा, हरे हरे। हरे रामा, हरे रामा, राम रामा, हरे हरे। हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे कृष्णा, हाथ ऊपर। कृष्णा, हरे हरे। हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे राम, राम राम, हरे राम, राम राम, राम राम, राम राम, हरे हरे। हरे राम, राम राम, हरे राम, राम राम, हरे राम, राम राम, हरे हरे। हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे राम, राम राम, हरे राम, राम राम, राम राम, राम राम, हरे हरे। हरे राम, राम राम, हरे राम, राम राम, हरे राम, राम राम, हरे हरे। हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्ण कृष्णा हरे हरे। हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्ण कृष्णा हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्ण कृष्णा हरे हरे। हरि बोल हरि बोल, हरि बोल हरि बोल। हरि बोल हरि बोल, हरि बोल हरि बोल। राम बोल राम बोल, राम बोल राम बोल। राम बोल राम बोल, राम बोल राम बोल। हरि बोल राम बोल, हरि बोल राम बोल, हरि बोल राम बोल, हरि बोल राम बोल। हरि बोल राम बोल, हरि बोल राम बोल, हरि बोल राम बोल, हरि बोल राम बोल। कृष्ण बोल राम बोल, कृष्ण बोल राम बोल, कृष्ण बोल राम बोल, कृष्ण बोल राम बोल। कृष्ण बोल राम बोल, कृष्ण बोल राम बोल, कृष्ण बोल राम बोल, कृष्ण बोल राम बोल। कृष्ण बोल राम बोल, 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 कृष्ण बोल राम बोल। हरि बोल राम बोल, हरि बोल राम बोल, कृष्ण बोल राम बोल, कृष्ण बोल राम बोल। हरि बोल राम बोल, हरि बोल। कृष्णा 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 कृष्णा। भजन बिना सुख नाही रे। भजन बिना सुख नाही रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। नर क्यों बिरथा भटकाई रे, ओ नर क्यों बिरथा भटकाई रे। नर क्यों बिरथा भटकाई रे। भजन बिना सुख नाही रे, भजन बिना सुख नाही रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे, नर क्यों बिरथा भटकाई रे। बोलिए आनंद कंद भगवान की, मोर मुकुट बंसी वाले की, बोलिए सदगुरुदेव भगवान की, भागवत महापुराण की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम। बंदो, जीते जी भी सुख भगवान के नाम से ही आएगा और मरने के बावजूद भी अगर जीव को गति मिलेगी तो भगवान के नाम से ही मिलेगी। एह् जींदे बी जीव गी भगवान दा नाम तारदा ऐ ते मरने दे बावजूद बी एही नाम तारदा ऐ। धुंधुकारी ने बड़ा मनमाना आचरण कीता, मनमुखा होइयै चलेआ। आखिर विच भागवत श्रवण से ही उसका कल्याण हुआ। प्रेत बन के भड़क रहा था, तो कथा सुन के ही उसको मोक्ष की प्राप्ति हुई। इसलिए भगवान के चरणारविंद से अपने मन के कनेक्शन को ऐसा कस लो, ऐसा फिट कर लो, ये कनेक्शन कहीं टूट ना जाए। अन्यथा परेशान हो जाएंगे। अगर जीवन आनंदमय बनाना है तो भगवान के चरणों से इस मन के तार को जोड़ लें तो जीवन आनंदमय बनेगा। किसी का खेत सूख रहा था, खेतरै च फसल लगाई दी ही, खेतर सुक्का दा हा। ते लाग्गै कोई दरेआ बगा दा हा, ओह् दरेआ दे बिच्चा पानी भरी भरियै लगा खेतरै गी देन, बेचारा ढोई ढोइयै थक्की गेआ। हल्ली खेतरै गी पानी पूरे लग्गेआ नेईं, पिच्छै जेह्ड़ा देआ दा ओह्दे पता गै नेईं लग्गा दा, सुक्की जा दा, किन्ना गै ढोइयै पानी दे। कुसै ने उसी सलाह दस्सी, उन्नै आखेआ, "मड़ा, किन्नी देर पानी ढोंदा रौह्गा तूं, ते ढोई ढोइयै ते थक्की जागा, पक्की जागा, अक्की जागा।" ते उन्नै आखेआ, "फिर में केह् करां?" आखन लगे, "इ'यां कर, इस दरेआ दे कन्नू दा कोई ब्रांच खिच्च, कोई नैह्र, कोई सूआ खिच्ची लै कन्नै।" तेरे खेत गी जेह्ड़ा पानी देऐ, थोड़ा जेहा परिश्रम तुगी करना पौना, पर फिर जीवन च आनंद ही आनंद ऐ। तो उसने केह् कीता? गैंती लैती, बेलचा लैता, टुरी पेआ और धीरे धीरे उसने जमीन खोदना शुरू करी। उस नदी दे बिच्चा इक धार खिच्चियै लेई आया, अपने खेतर गी सींचेआ। जिसलै खेतर सींचेआ ते ओह्दा खेतर हरा भरा होई गेआ। हून ते नजारा लै दा, बन्ने बेहियै दिखदा रौंह्दा कि भी ओह्दा खेत जेह्ड़ा सुक्के दा हा, ओह् हरा भरा होई गेआ। साढ़ा तुं'दा बी एह् जीवन रूपी खेत सुक्के दा ऐ। कदें कुतै संक्रांति, एकादशी, पूर्णमा, मस्सेआ आह्ले दिन पानी लगदा ऐ सानू, भगवान दे नां दा पानी लगदा ऐ, पर फिर सुक्की जंदा। ते कदें अस तुस बी भगवान दे नां दी इक ब्रांच खिच्ची लैचै, ओह्दे कन्नै तार जोड़ी लैचै, ते साढ़ा एह् जीवन रूपी जेह्ड़ा खेत ऐ, हमेशा लेई हरा भरा होई जा। नेईं ते एह् जीवन सूखा सूखा ही लगेगा। यदि इसको हरा भरा करना है तो भगवान के नाम रूपी दरिया से आप भी झरना वो खींच ले, वो नहर खींच ले, तो हमारा ये जीवन रूपी खेत हरा भरा हो जाए। भजन बिना सुख नहीं है। पर असें कदी-कदी भ्रम होई जंदा। की भ्रम होंदा भला? मी बी पैह्ले-पैह्ले बैह्म होंदा हा, भ्रम होई जंदा हा। मी सोचदा हा, जेह्ड़े लोक मंदर नेईं जंदे, सत्संग नेईं जंदे, कोई बर्त नत्त नेईं रखदे, ओह् मौजां लै दे। जेह्ड़े मंदर जा दे, पूजा पाठ नित नियम जेह्ड़ा करा दे, ओह् ज्यादा दुखी। ते भगवान दा जेह्ड़ा नांऽ लैंदे नेईं, नास्तिक जेह्ड़े बने दे लोक, ओह् नंद लै दे, मौजां लै दे। कदें-कदें मिगी एह् वैह्म रौंह्दा हा। पर धीरे-धीरे पता चलेआ कि जेह्ड़े अज्ज नंद लै दे, उ'नें कल्लै दी कमाई कीती दी, बेहियै मौजां लै दे न ओह्। असें कमाई नेईं कीती, अज्ज करगे, कल सानू सुख मिलना ऐ। और जेह्ड़े अज्ज मस्ती मारा दे, कल उ'नेंगी नरक दी जतना भोगनी पौनी ऐ, क्योंकि सुख तप दे बिना नहीं मिली सकदा। तापेश्वरी, राजेश्वरी, तपस्या करियै राजे बनन होंदा, तपस्या करियै सुख प्राप्त होंदा, और सुख भोगियै फिर नरक दी प्राप्ति होंदी। तापेश्वरी, राजेश्वरी, राजेश्वरी, नरकेश्वरी, फिर नरक दी प्राप्ति होंदी। जे अज्ज दुख ऐ ते तप करी लैओ, जे सुख ऐ ते एह् सोचो कि पिछला कीते दा ते खा दे आं, अग्गें जे करगे नेईं ते कुत्थूं खागे? इत्थै जो किश बी मिलदा ऐ, ओह् जनेहा-जनेहा बोए दा, नेहा-नेहा थ्होई जा दा, जनेहा-जनेहा राहे दा ऐ, नेहा-नेहा कट्टी लै दे आं अस। ते जे बोया कुछ नेईं, राहेआ गै कुछ नेईं, ते मिलना कुत्थों? एह् राम नाम दी खेती जिनें बीजी दी ऐ, उंदी खेती हरी भरी होई, ओह् फलीभूत होई और ओह् आनंद लै दे। ते साढ़ा तुंदा खेतर इ'यां सुक्का पेदा ऐ। असेंगी चाहिदा कि इस खेतर दे विच राम नाम दा बीज बोचै और धीरे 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 अंकुरित होग और इक दिन ओह् इक दिन ओह् विशाल रूप लेइयै सानू सुखी करो। भगवान दे नां दे बगैरा कोई सुखी होया नहीं है। तुलसीदास जी आखदे कि दीन कहे धनवान सुखी, धनवान कहे सुख राजा को भारी। राजा कहे महाराजा सुखी, महाराजा कहे सुख इंद्र को भारी। दीन कहता है पैसे वाले लोग सुखी हैं, और पैसे वाले कहते हम भी कहाँ सुखी हैं। जो हमसे आगे हैं, बड़ी पोस्ट पर हैं जो, वो सुखी है। एमएलए लोग सुखी हैं। एमएलए आखदा नहीं कि मेरी भी पोस्ट निक्की है, मेरे कोला बड्डी पोस्ट सीएम दी है। सीएम भी आखदा कि नहीं, मेरी भी निक्की पोस्ट है, सुखी मैं भी नहीं, मैं भी पीएम बनी जाना, प्रधानमंत्री बनी जा। प्रधानमंत्री कुसै ने पुच्छेआ, "तुस भारत दे राजा हो महाराज, सुखी हो?" आखदा, "मैं केह् सुखी आं, एह् भारत दा राजा, मेरे कोला सुखी ते सुर्ग दा राजा इंद्र ऐ।" इंद्र गी कुसै ने पुच्छेआ, "महाराज, तुस सुर्ग दे विच शासन करदे हो, तुस बड़े सुखी हो?" इंद्र आखदा, "मेरी भी पोस्ट निक्की ऐ, मेरे कोला बड्डी पोस्ट तां ब्रह्मा दी ऐ, ब्रह्मा सुखी ऐ।" ब्रह्मा गी कुसै ने पुच्छेआ, "महाराज, तुस सुखी?" ब्रह्मा आखदे, "मेरी भी कुर्सी छोटी ऐ, मेरे कोला पोस्ट तां बड्डी विष्णु दी ऐ।" कि दीन कहे धनवान सुखी, धनवान कहे सुख राजा को भारी। राजा कहे महाराजा सुखी, महाराजा कहे सुख इंद्र को भारी। इंद्र कहे ब्रह्मा सुखी, ब्रह्मा कहे सुख विष्णु को भारी। पर तुलसीदास विचार करे, हरि भजन बिन सब जीव दुखारी। भगवान के भजन बिना सब जीव दुखी है। सुखी कौन है? जेदे कोल परमात्मा दे नां रूपी धन आई गेआ, ओह् सुखी, नहीं ते सारा संसार दुखी। मास्टर नत्था सिंह जी लिखदे न कि आशा कदें बंदे दियां होंदियां निं पूरियां। कल्पदा बथेरा ताइयों बी रैंह्दियां अधूरियां। ओ टांगे वाला कैंह्दा रब्बा मेरे हेठ कार होवे, कार वाला कैंह्दा मेरी हवा च उडार होवे। देख के जहाज नूं बटता करूरियां, कल्पदा बथेरा फिर बी रैंह्दियां अधूरियां। आशां कदे बंदे दियां होंदियां निं पूरियां, तड़फदा बथेरा फिर बी रैंह्दियां अधूरियां। तड़फदा बथेरा फिर बी रैंह्दियां अधूरियां। आखदे स्याने माया, ओ माया नूं ऐ जोड़दी। आखदे स्याने माया, माया नूं ऐ जोड़दी। लक्खां वालेआं नूं रैंह्दी कल्पना करोड़ दी। लक्खां वालेआं नूं रैंह्दी कल्पना करोड़ दी। होवे जे करोड़ ताईं बी, होवे जे करोड़ तां बी पैंदियां निं पूरियां। होवे जे करोड़ तां बी पैंदियां निं पूरियां। कल्पदा बथेरा फिर बी रैंह्दियां अधूरियां। कल्पदा बथेरा फिर बी रैंह्दियां अधूरियां। ओ आशां कदे बंदे दियां होंदियां निं पूरियां। कल्पदा बथेरा फिर बी रैंह्दियां अधूरियां। कल्पदा बथेरा फिर बी रैंह्दियां अधूरियां। ये आशाएं आगे बढ़ती जाती हैं। ये मिल गया, अब ये पाना बाकी है, ये मिलेगा तो सुखी हो जाऊंगा, लेकिन फिर भी सुखी नहीं हुए। अब इससे ज्यादा चाहिए, तो जरूरतां कामना, डिमांड, आकांक्षा हमारी बढ़ती ही चली गई, जीवन समाप्त हो गया। जो काम करने के लिए आए थे वो कर नहीं सके और खाली हाथ ही चल पड़े। मेरा जीवन कोरा कागज कोरा ही रह गया। 2.5 घंटे का पेपर होता है ना बच्चे का, स्कूल च 2-2.5 घंटे दा पेपर होंदा। साल भर उसी पढ़ाई करनी पौंदी ते 2-2.5 घंटे दा फिर पेपर ऐ। जे पेपर च किश करी लेआ उन्नै ते समझो पास होई गेआ, ते जेकर पेपर ओह्दा कोरा रेही गेआ ते फेल होई गेआ। पर अमां पूरा साल जागत मस्ती मारदा रौंह्दा, लटर मस्त रौंह्दा। जिसलै पेपरें दे दिन औंदे, फिर जाइयै मत्थे टेकदा, नक्क रगड़दा, "ए शिव जी महाराज", मत्थे टेकदा फिरदा, "मेरा पेपर शैल होई जा, में पास होई जा।" फिर जेह्ड़े पेपरें दे दिन होंदे ना, रातीं सौंदा नेईं, मिन्नत मारदा। भाई, साल भर तेरे कोल पेदा हा, तां तूं लटर मस्ती मारदा रेहा। हून तूं चंद दिनें बिच किन्ना पढ़ी लैना? बंधुओ, साढ़ा बी ते एह् जीवन पूरा पेदा हा भगवान दा भजन करने लेई, जप तप साधना करने लेई पूरा जीवन पेदा हा, लेकिन असें बी उस बच्चे आह्ला लेखा लटर मस्ती कीती। जिसलै बुढ़ापे दे दिन आए ते फ्ही लेई पे मिन्नत करन, चलो राम नाम जपी लैचै, की भी हुन अगला बेला आई गेआ, चौथा पैर लग्गी गेआ, हुन बुढ़ेपे बिच किन्ना भजन करी लैगे। जिसलै हड्डू गोडू रेह्, फिर राम जपन डे, ते पूरा जीवन विशें बिच, भोगें बिच बिताई ओड़ेआ। तां साढ़ी अक्ख नेईं खु'ल्ली कि इक दिन असेंगी जाना ऐ और साढ़ा पेपर होना ऐ। भगवान ने एह् जिंदगी दित्ती दी ऐ और इस जिंदगी दे पेपर गी असें भरना ऐ। बच्चे गी 2.5-3 घैंटे दित्ते दे न, ते साढ़े जीवन च कुसै गी 60 साल दित्ते दे न, कुसै गी 70 साल मिले, कुसै गी 80-80 साल बी मिले, कुसै गी 55 साल मिले, कुसै गी 50 साल मिले, कुसै गी 40 साल मिले, कुसै गी 30 साल मिले। लेकिन पेपर कोई बिरला बिरला करी पाया। और मेरे सतगुरुदेव भगवान परम पूज्य गोलोक धाम वासी द्वारकानाथ शास्त्री जी महाराज ने मात्र 32 साल दे विच पूरा फुल दा फुल पेपर करियै गोलोक धाम दी यात्रा करी लेई, पूरा फुल दा फुल पेपर करियै। और माता श्री दी, चंपा माता जी दी 23 साल दी उम्र ही, ते पूरा दा पूरा फुल पेपर करियै 100% नंबर लेइयै उस परमात्मा दे विच लीन होइयै अज्ज भी दुनिया उ'नेंगी याद करदी ऐ। जीवन दे विच सारियां फैसिलिटियां मिली जान, जरूरी नहीं है। कम्म चलाओ, जो भी मिले दा ऐ, ओह्दे विच गुजारा करदे होई भगवान दा नां सिमरना ऐ। एह् 4 दिन दी जिंदगी औखी सौखी कड्ढी लैओ। सुख और दुख एह् साढ़े मन दी कल्पना ऐ। अगर बंदा सोची लै कि मैं सुखी आं, ओह् अपनी झोंपड़ी विच भी राजा ऐ, ओह् सुखी ऐ। ते जेकर मन दी प्यास ज्यादा बधी गेई, सब कुछ पाने दे बावजूद भी जीवन आनंदमय नहीं है, जीवन सुखी नहीं होई सकदा। मैं केई बारी बोलना, सब्जी बनाओ ना, ते जरूरी नहीं कि सब्जी विच सारे मिर्च मसाले, सब समग्री होऐ तो गल्ल बने। सब्जी बनाओ, जरूरी नहीं कि सारे मिर्च मसाले होङन ते फिर गै सब्जी दा स्वाद बनग। सब्जी बनाओ, केईं बारी टमाटर नेईं होंदे, इ'यां कम्म चली जंदा। केईं बारी ओह्दे च धनिया जीरा नेईं पौंदा, हिंग नेईं पौंदी, लस्सन प्याज नेईं पौंदा, तो भी सब्जी खाई लैंदे। केईं बारी तां तेल बी निं ओह्दे बिच पाना पौंदा, हल्दी बी निं पानी पौंदी। कोई मरी गली जा ते 10-13 दिन ते फिर इ'यां सुक्का गै कम्म चलाना पौंदा। कोई मिर्च, मतलब कि ओह्दे च मसाले नेईं, कोई तेल तड़का नेईं, कोई हल्दी नेईं, कोई कुछ नेईं। पर अगर नमक नेईं पाओ, सब्जी दा स्वाद नेईं बनदा। नमक नेईं पाओ ते सब्जी दा स्वाद नेईं ऐ, पर अगर ओह्दे विच नमक पेई जा ते सब्जी दा स्वाद आई गै जंदा, ढिड्ड भरोची जंदा ऐ। इस्सै चाल्ली कन्नै जीवन दे विच अगर सारियां फैसिलिटियां नेईं बी मिलन, कोई गल्ल नेईं। पर अगर राम रस नहीं है जीवन दे विच, अगर राम रस नहीं है तो जीवन नीरस है। उस जीवन दा कोई टेस्ट नहीं, उस जीवन दा कोई आनंद नहीं, उस जीवन दा कोई स्वाद नहीं है। और अगर जीवन दे विच राम रस है, परमात्मा दा नां है पल्लै, तो जीवन बड़ा हस्सी खेलियै बीती जंदा है। इस करियै ये कथा ही राम रस है, सत्संग ही राम रस है, भगवान का नाम ही राम रस है और यही अमृत है। राम रस पियो रे, राम रस पियो रे, जू रस भीतर गयो रस, आनंद प्राप्त होता है। जैसे ही जीव राम राम का सुमरण करता है तो उसका जीवन आनंदमय हो जाता है। मता सुख भी बगाड़ी ओड़दा कदें कदें। अगर विवेक बुद्धि नेईं होऐ, सुख बगाड़ी ओड़दा। पंजाबी दी इक क्हावत ऐ, "हुस्न जुआनी दा धन पल्लै, मत्त मारी दी जेह्ड़ा सिद्धा चलै।" जुआनी होऐ, पैसा होऐ और बुद्धि विवेक नेईं होऐ ते बंदा सिद्धा चली निं सकदा। सुख भोगने दे बाद च कदें-कदें रब्ब भी चेता भुल्ली जंदा। सुर्ग दे राजा इंद्र अपनी पत्नी शची कन्नै उस इंद्र दे सिंहासन गी, उस सुर्ग दे सिंहासन गी, उसदे सुख दे उप्पर बैठियै ओह् राज सुख भोगदे। भगवान कृष्ण ने अवतार लेई लेआ, भगवान विष्णु कृष्ण बनी आए, लेकिन इंद्र कृष्ण गी पहचानी नहीं सके। अभिमानी होइयै सुर्ग दा सुख भोगा दा ऐ। जेह्ड़ा कोई तपस्या करदा लभदा, इंद्र दी डर पेई जंदा कि मेरी कुर्सी गेई। स्यापा ते कुर्सी दा गै पेदा। इत्थै बी, उत्थै बी लड़ाई पेदी। इंद्र सोचदा, "मेरी कुर्सी गेई", लगदा विघ्न पान ओह्, अड़चना पान लगदा, क्योंकि उसी डर होई जंदा। भगवान कृष्ण लीला करा दे हे, इंद्र गी मति देने वास्तै, ओह्दा अभिमान तोड़ने वास्तै भगवान ने गिरिराज दी पूजा करवाई। स्वयं गै पुजारी बनियै, स्वयं गै कन्नै होइयै पूजा दे और पुजवा दे बी आपे गै। आप पूजे, आप पुजावे, आपे बने देवता। ब्रजवासियें विच भगवान लीला करा दे, ब्रजवासियें गी अपनी पूजा दा सौभाग्य देई ओड़ेआ, अपनी पूजा करवाई ब्रजवासियें कोला, भोले भाले लोकें कोला भगवान अपनी पूजा आपे करवाई लैंदा। और चलाकें कोला भगवान दूर नट्ठी जंदा। जो मती चलाकी नहीं चाहिदी, भगवान गी पाना होऐ ना ते इ'यां भोले खरे, क्योंकि भोलें दी ओह् आपे रक्षा करदा ऐ। और जेह्ड़ा चलाक बनी जंदा, ओह्दे कोला ते भगवान दूर च नट्ठी जंदे। बिल्ली दा बच्चा बड़ा भोला होंदा, बिल्ली दा बच्चा बड़ा भोला होंदा, बांदरी दा बच्चा बड़ा चलाक होंदा। तुसें दिक्खेआ होना शैह्रै बिच ते पता नहीं, मैं ग्राएं पिंडें च रौह्ने आह्ला, इस करियै ग्राएं दा अनुभव ऐ मिगी। ग्राएं दे बिच अस निक्के होंदे केईं बारी अस दिखदे हे कि बिल्ली ने बच्चें गी जन्म दित्ते दा होंदा, कोई ओह्दे बच्चें कन्नै छेड़ाखानी करै ना, ते बिल्ली केह् करदी, अपने मुख कन्नै उस बच्चे गी पकड़दी, इत्थै पिट्ठ दा मूंह पांदी, ते जिनें दंदें कन्नै ओह् शकार करदी ऐ, उ'नें दंदें कन्नै गै अपने बच्चे गी चुक्कियै सुरक्षित स्थान बिच लेई जंदी ऐ। और बच्चे गी कोई कष्ट बी नहीं होन दिंदी। ओह्दी सुरक्षा ओह् स्वयं करदी, क्योंकि बच्चा भोला भाला ऐ। जिसलै ओह् बच्चे गी कोई छेड़दा, कोई बच्चे गी पकड़दा, ते बच्चा अग्गें बल्लें करदा, "मां, मां", मां अपनी गी बाजां मारदा, "मां बचाई लै।" ते बिल्ली औंदी, बिल्ली बच्चे गी पकड़ियै सुरक्षित स्थान बिच लेई जंदी, जित्थै बच्चे गी कोई खतरा नेईं होऐ। की भी बच्चा ओह्दा भोला भाला ऐ ना, ते बिल्ली आपे ओह्दी रक्षा करदी। ते बांदरी दा बच्चा तुसें दिक्खेआ होना, ओह् चलाक होंदा। बांदरी कदें बच्चे गी नहीं पकड़दी, बच्चे ने स्वयं अपनी मां गी पकड़े दा होंदा। भामें ओह् पिट्ठी दे उप्पर चढ़े दा होऐ ते भामें ढिड्डै कन्नै चमकाए दा होऐ, ओह् पुट्ठा लमके दा होंदा, अपनी मां कन्नै चिपके दा होंदा। इक वृक्ष दे उप्परा दूए वृक्ष दे उप्पर जिसलै ओह् छलांग लगांदी ते बच्चे गी थोह्ड़ा जेहा संकेत दिंदी, अपने हत्थ कन्नै उसी संकेत दिंदी कि मजबूती कन्नै पकड़ी लै कि में छलांग लगी लगान। उसी संकेत दिंदी तो पकड़ी लैंदा। तो जिस वेले बांदरी छलांग लगांदी, ओह् बच्चे ने मजबूती कन्नै पकड़े दा होंदा। अगर छुट्टी जा ते फिर लक्क टुट्टी जंदा। छुट्टी जा ते दोश बांदरी दा नेईं ऐ, दोश कोह्दा? बच्चे दा, कि उन्नै मजबूती कन्नै नेईं पकड़ेआ। जेह्ड़ा चतुर ऐ, जेह्ड़ा चलाक ऐ, जेह्ड़ा अपने आप गी विद्वान समझदा ऐ, उन्नै भगवान गी घोटियै जफ्फा आपे मारना पौंदा। ते जेह्ड़ा इ'यां सिद्धा सादा भोला भाला ऐ, उसी भगवान गी जफ्फा मारने दी लोड़ नेईं ऐ। भगवान उसी जफ्फा घोटियै मारी लैंदा, उसी छुट्टन नेईं दिंदा ऐ। केह् समझेआ तुसें इस कथा बिच्चा? केह् मोरल निकलेआ एह्दा? सार केह् निकलेआ एह्दा? कि बिल्ली दे बच्चे बनना खरे ऐ जां बांदरी दे बच्चे बनना खरे ऐ? केह् समझेआ तुसें एह्दे बिच? बिल्ली दे बच्चे बनना खरे ऐ जां बांदरी दे? बांदरी दे? बिल्ली दे? पक्का? बिल्ली दे बच्चे बनना खरे ऐ नी? ते मनुक्ख दे माड़े लग्गा दे तुस। कैसे उ'नें आखा दे बिल्ली दे। अगली बारी ऐसा नहीं होऐ म्याऊं म्याऊं गै करना पवै। भगवान ने सानू इंसान बनाइयै भेजे दा ऐ, बिल्ली दे बच्चे नहीं बनना असें। बिल्ली दे बच्चे जैसा स्वभाव बनी जा साढ़ा, भोले भाले। और फिर भोले भाले दी स्वयं परमात्मा रक्षा करदा ऐ, उ'नेंगी डिग्गन नहीं दिंदा। एह् जेह्ड़े ब्रजवासी ने, सब भोले भाले ने। गल्ल समझा दे ना? ब्रज दे जेह्ड़े सब भोले भाले न और बड़े प्रेमी ने ब्रज दे। सब भोले भाले न और आपसी इंदा प्रेम ऐ। भगवान इ'नेंगी दर्शन देने लेई स्वयं मथुरा छोड़ियै गोकल च आई गे। कदें उंदे घर दा मक्खन चोरी करियै खा दे। गोपियें गी, गोप गी नित्य दर्शन होआ दे भगवान दे। अस तुसेंगी ओह्दी झलक निं ऐ ना मिला दी, भगवान इंदे बिच रोज लीलां करा दे। और भगवान ने सोचेआ कि मेरे होंदे होई बी एह् पूजा ते इंदर दी करदे न, इ'नेंगी निं ओ पता में भगवान आं। और जे में इ'नेंगी आखां में भगवान आं, ते मिगी मन्ना दा बी कु'न ऐ? क्योंकि भगवान कृष्ण ने ऐसियां लीलां कीतियां, उ'नेंगी कोई समझी नहीं सकदा कि एह् भगवान ऐ। ब्रज दे ग्वाले जेह्ड़े न, जिसलै गवां चारन जंदे भगवान, ते खेलां करनियां रेत दे बिच। इक ग्वाले ने घोड़ा बनना, दूए ने उप्पर बेही जाना ते "चल मेरा घोड़ा", पैरें कन्नै अड्डी मारनी, जि'यां घोड़े गी अड्डी लांदे। कदें-कदें कृष्ण ग्वालें दे उप्पर चढ़ियै उ'नेंगी घोड़ा बनाइयै झूटे लैंदे, ते कदें-कदें ग्वाले कृष्ण दी पिट्ठ उप्पर चढ़ियै ते पैर दी अड्डी मारदे, "चल मेरा घोड़ा।" ते भगवान थल्लै घोड़ा बने दे मुस्करांदे। मन च सोचदे, "किन्नी तपस्या होग इंदी, जेह्ड़े अज्ज मिगी घोड़ा बनाइयै मेरे उप्पर बेहियै झूटे लै दे।" किन्ना तप होग इंदा। बड़े-बड़े जोगियें गी, बड़े-बड़े तपस्वियें गी इक झलक नहीं मेरी मिलदी। इ'नें ब्रज दे ग्वालें पता नहीं किन्ना तप कीते दा होना, किन्नी इंदी तपस्या होनी ऐ, जेह्ड़ी मिगी घोड़ा बनाइयै मेरे पर झूटे लै दे। और खाली घोड़ा गै नहीं बनाया, ब्रजवासी भगवान कृष्ण गी तोली-तोलियै गफ्फे दित्ते। कदें-कदें गवां चरा दियां होनियां ना, चरदियां-चरदियां कुतै चली जानियां, उ'नें जमुना दे किनारै हरी-हरी घास दे उप्पर खेलां करनियां। और जिसलै गवां दूर चली जानियां ते कृष्ण गी एड्डा गफ्फा देना, "सारो, गायां तो वहां चलेगी और तुम जहां बैठे हो।" सारो आखदे साले गी। इ'यां कुसै आखदे ना, "सालेआ, तू इत्थै बैठे दा।" ते कृष्ण गी ब्रजवासी साला साला करियै गालियां दिंदे ते भगवान गड़ाके मारदे अग्गों, जोरी जोरियै हसदे कि किन्ना तप हो इंदा, अज्ज एह् मिगी गालां देआ दे। खाली साला साला गै निं आखदे, ब्रज दी साले गी सारो बोलदे। ब्रज दी इक प्यारी गाल ऐ, दारिके। एह् साढ़े कुसै गी आखदा ना, कोई बुड्ढा आखदा, "भूतनी देआ, तूं इत्थै बैठे दा ऐं, भोसड़ी देआ।" एह् कुछ दिंदे ना गफे तोली तोलियै, ते जागत बेचारा मूंह इ'यां छुपाई लैंदा अपनी बुक्कली च कि मिगी बेइज्जती होई बड़ी भारी। ते भगवान कृष्ण गी इस चाल्ली दे गफे देई ओड़दे ब्रज दे ग्वाले। दारिके, खेलो खेलो में कितना समय बीत गया रे, गाया तो वहां चले गई, संध्या होने को आ रही, घर नहीं जानो का सारो, इधर ही रहना क्या? ते भगवान मुस्कुरांदे, आहा हा। धन्न न एह् ब्रज दे लोक जेह्ड़े उस भगवान गी बी गफे दिंदे न, उसी गालियां दिंदे, और भगवान उंदियां गालियां खाई खाइयै खुश होंदे, गुस्सा निं करदे ऐ। अज्ज बी ब्रजवासियें कोला गालीं खाने दा बड़ा म्हत्तव ऐ। वृंदावन जाओ ना, ते कुसै ब्रजवासी गी 100-50 रपेआ देओ, ते फिर उसी आखो गाल देओ, ते फिर ओह् अग्गों गालीं दिंदा। पैसे देइयै लोक गालां खंदे। ओह् वैसे 100-50 कन्नै गाल गै निं दिंदे, ओह् आखदे, "50 की क्या गाली दूं तुझे?" 200 रपेआ देन ते फिर गाल दिंदे कुतै। ते जे 500 आह्ला कुड़कना नोट देई ओड़े ते बड्डा गफ्फा दिंदे तोलियै। और दिक्खो, एह् ब्रजवासियें कोला गालां खाने दा म्हत्तव ऐ, क्योंकि कृष्ण उस ब्रह्म ने, उस नारायण ने इ'नें ब्रजवासियें कोला गालां खादियां। अज्ज लोक दर्शन करने गी जंदे उस ब्रज भूमि दे, और इ'नें ब्रजवासियें कोला पैसे देइयै गालियां खानियां पौंदियां। और एह् गालीं खाने दा बहुत म्हत्तव ऐ। तुस आखगे ओ, इक देगे पैसे, दूआ गफ्फे खागे, गालियां खागे। जेह्ड़ा ब्रज विच गालियां खाई आवै, उसी फिर जिंदगी च कदें कुसै पर रोह् चढ़दा ही नेईं, भामें कोई किन्नियां गालियां दिंदा र'वै, किन्नी गाली गलोच, उसी गुस्सा नेईं चढ़दा फिर। हुन कुतै वृंदावन जागे ओ ना, ते मेरी गल्ल मन्नो, खर्ची ओड़ेओ 100-50 रपेऽ। पर ब्रजवासी गी कुसै गी पैसे देइयै आखेओ, "गाली दो।" जेह्ड़ा उत्थै गाली खाई आवै ना, फिर उसी इत्थै आए दे कदें रोह् निं चढ़दा, भामें जिन्ना मर्जी गालियां देऐ, ओह् अग्गूं मुस्कराग। बड़े बड़े गड़ाके मारग महाराज, क्योंकि जेह्ड़ा उत्थै गालीं खाई आए ना पैसे देइयै, इत्थै कोई अगर उसी गालीं देआ दा होग ना, उसी ओह् चेता आई जाना कि में उत्थै 100 रपेआ देइयै गालीं खाद्धियां हियां, 200 रपेआ देइयै ब्रजवासी कोला गालीं खाद्धियां हियां। मेरा भगवान मेरे पर किन्ना दयालु ऐ, इत्थै मुफ्तो मुफ्त गालियां दवा दा मिगी, रोह् क्यों चाढ़ां में? तुस कदें गुस्सा नेईं चढ़दा। भगवान ने इ'नें ब्रजवासी कोला गालियां खाद्धियां। अज्ज एह् ब्रजवासी भगवान दी शरण विच न। जिसलै गोवर्धन दी पूजा होई ते जेह्ड़ा ओह् भोग लग्गे दा हा, जिसलै गोवर्धन दी परिक्रमा करियै सब घरें गी जान लगे, जेह्ड़ा बचे दा प्रसाद हा 56 प्रकार दा, ओह् सब ब्रजवासी आपूं बिच्चें वितरण करन लगे, बंडन लगे प्रसाद, कि जेह्ड़े घर मैंबर न, उ'नेंगी बी प्रसाद चखाओ। सब अपने अपने प्रसाद लेइयै लैन लगे। मौका दिक्खियै नारद जी बी पुज्जी गे उत्थै। नारद जी ते नेह् मौके पर पुज्जी जंदे, क्योंकि नारद देवतें दे प्रैस रिपोर्टर न, एह् मीडिया दा कम्म करदे न। जित्थै कोई नेही जेही गल्ल होऐ ते पुज्जे दे होंदे नारद जी, जि'यां साढ़े मीडिया आह्ले पुज्जी जंदे। नारद जी ने ब्रजवासियें गी राम सत कीता, "ब्रजवासियो, जय श्री कृष्णा।" ब्रजवासियें आखेआ, "जय श्री कृष्णा। आज कौन से देव की पूजा कर रहे हो?" ब्रजवासी आखेआ कि अज्ज अस गिरिराज दी पूजा करा दे आं, नमां देवता मन्नेआ। लाओ नारद जी, तुस भी प्रसाद चक्खो। 56 प्रकार दा प्रसाद नारद गी ब्रजवासियें दित्ता। नारद ने ओह् प्रसाद खादा नेईं। धोती दी गंढी बन्नियै नारद प्रसाद लेइयै कुत्थै चली गे? सुर्ग विच। इंद्र दी सभा विच पुज्जे। इंद्र ने अपने सिंहासन उप्पर उट्ठियै नारद दा स्वागत कीता, बौह्ने लेई आसन दित्ता। नारद जी बैठे ते उत्थै बल्ले-बल्ले अपनी ओह् धोती दी गंढ खोह्लन लगे। बिच्चों प्रसाद कड्ढेआ, इंद्र गी दित्ता, "इंद्र, लै प्रसाद।" इंद्र ने लैता, बंडेआ, खाई लेआ। नारद आखन लगे, "कनेहा स्वाद ऐ?" आखन लगे, "बड़ा आनंद ऐ, कुत्थों आंदा एह्?" नारद आखन लगे, "इंद्र, तुगी निं पता?" आखन लगे, "महाराज, मी केह् पता, प्रसाद आह्नने आह्ले तुस, खलाने आह्ले तुस, मी केह् पता कुत्थों दा प्रसाद ऐ?" नारद आखन लगे, "इंद्र, एह् ब्रजवासी तेरे नां दा जग करदे हे दिवाली दे दूए दिन।" "हां।" आखन लगे, "इस बार जेह्ड़ा नंद दा छोरा ना, नंद दा लल्ला, ओह् तेरी बदेसरी लत्त मारी गेई। तेरा हक उन्नै छीनी लेआ ते भोले भाले ब्रजवासियें च बेहियै ओह् नंद लै दा, दोने-दोने हत्थें 56 प्रकार दा भोग पा दा, तेरी बदेसरी लत्त बज्जी गेई।" इंद्र गी चढ़ेआ रोह्। इंद्र ने उस्सै बेल्लै बदलें गी आदेश दित्ता, आखन लगे, "जाओ, ब्रज मंडल दे विच इन्ना जल बरसाओ, इन्ना जल बरसाओ, तद तक बरसदे रवो, जद तक एह् पूरा ब्रज मंडल पानियै दे विच डुब्बी निं जा। इक निं घर बचना चाहिदा और इक जीव निं बचना चाहिदा। एह् सारे पानियै दे विच रुढ़दे नजर औन।" महाराज, काले काले, पीले पीले, नीले नीले बदल शुरू होई गे। समुंदर दे विच्चा जल भरी भरियै लगा ब्रज दे विच बरसन। मूसलाधार बरखा इकदम शुरू होई। ब्रजवासी कृष्ण गी आखन लगे, "कृष्णा, मड़ा तेरा आखै लग्गियै ना, लगदा ऐ कि इंद्र दा प्रकोप शुरू होई गेआ। हुन कि'यां जान बचनी?" भगवान आखदे, "जि'नें इन्ना रज्ज लाया ऐ, आपे किरपा करदा, तुस घबराओ नेईं, धैर्य रक्खो।" भगवान कृष्ण अन्ने मुन्ने गै अक्खां बंद करियै इ'यां लग्गा दा कोई मंत्र पढ़ा दे न, होठ हिलदे लब्भा दे न। नाटक करने विच कृष्ण नंबर 1। ब्रजवासी 2 मिनट दे बाद च बोले, आखन लगे, "अरे ब्रजवासियों, गोवर्धन ने मेरे कान में आकर के कहा कि मुझे उठाओ और मेरे नीचे आ जाओ, मेरे थल्लै आई जाओ, थुआड़े प्राण बची जाङन।" ब्रजवासी आखन लगे, "तेरे आखै लग्गियै एह् दिन आई गेआ ऐ, एह् एड्डा गिरिराज प्हाड़ चकोंदा?" भगवान आखदे, "चकोंदा ते नेईं ऐ, कोशिश ते करो, हिम्मत ते करो।" सारे ब्रजवासी अग्गें पिच्छें लाइयै भगवान ने लंबी जेही भुजा प्हाड़ दे थल्लै देई ओड़ी। और सारे ब्रजवासियें आखेआ, "मिलियै जोर लगाना ऐ।" तो सारे जय घोष कीती, बोली गिरिराज भगवान की। तो जिसलै बोले जय, तो भगवान ने अपनी तली दे उप्पर गिरिराज गी उठाई लेआ। सारे ब्रजवासियें गी लग्गेआ कि असें जोर लाया ते तां चकोया ऐ, इ'यां निं चकोया। भगवान कृष्ण आखदे, "गिरिराज दे थल्लै आई जाओ।" बच्चे बच्चे चली गे, गवां ग्वाले, बछड़े सब चली गे, पर जेह्ड़े बुड्ढे बुड्ढे हे ना, ओह् डरदे जान निं। बुड्ढें गी डर इस गल्ल दा भी एड्डा बड्डा प्हाड़ कुतै उप्पर पेई गेआ ते साढ़ी हड्डी पसली बी निं लब्भनी, असें एह्दे हेठ गै प्रैस होई जाना। क्योंकि जेह्ड़े वृद्ध हे, उ'नें भगवान दियां लीलां नेईं दिक्खियां ते बच्चें भगवान दा संग कीता। भगवान ने अपनियां लीलां कु'नेंगी दस्सियां? छोटे छोटे बच्चें गी। भोले भाले जेह्ड़े सखा हे, उ'नेंगी अपनियां बड़ी बड़ियां लीलां दस्सियां। पर जिसलै मूसलाधार वर्षा, अखंड वर्षा बरसन लगी, धीरे-धीरे वृद्ध भी चली गे। शेषनाग ने अपनी दीवार करी लेई, मुख और पूछल जित्थे मिली, ओह द्वार बनी गेआ। 7 दिन 7 रात्रि भगवान कृष्ण अपनी कनिष्ठा उंगली दे उप्पर गिरिराज गी धारण करियै रखेआ। ब्रजवासी, पैहले तली पर चुक्के दा हा ना भगवान ने प्हाड़, 5 दिन तक दी तली उप्पर रखेआ, हथेली उप्पर। ब्रजवासी आखन लगे, "कृष्णा, अस बारी-बारी विश्राम करी लै दे आं, और तुस 5 दिन रात दे इक जे इक जगह खड़ोते दे, थोड़ा तुस बसोई लैओ, अस पकड़ने आं गिरिराज गी, अस संभालने आं।" भगवान आखन लगे, "तुस संभालो ते मैं भी विश्राम करां।" जियां भगवान ने हत्थ थल्लै कीता ते गिरिराज भी थल्लै आई गेआ। तो ब्रजवासी कृष्ण गी आखदे कि साढ़े कोला संभालन नहीं होना ऐ, तुस गै संभालो। तो भगवान ने थोड़ा जेहा अपना शरीर बधाई लेआ, बड़ा स्वरूप करी लेआ, कनिष्ठा उंगली दे नख दे उप्पर गिरिराज गी उठाई लेआ। नाखून दे उप्पर गिरिराज उठाई लेआ। हून ब्रजवासियें दी जित्थै हत्थ भी नहीं पुज्जा दे, उंदी पहुंच कोला दूर होई गेआ। जेह्ड़ियां लाठियां सोटियां उ'नें पकड़ी दियां ना, ओह्दी सपोर्ट दित्ती दी उ'नें। एह् ब्रजवासियें दी लाठी कन्नै पर्वत नहीं चकोया, ओह् भगवान दी शक्ति कन्नै गिरिराज उठाए दा ऐ। पर ब्रजवासियें गी लग्गा दा कि असें उठाया ऐ। 7 दिन 7 रात्रि बीतिए, इंद्र ने अखंड वर्षा बरसाई, लेकिन कोई फर्क नहीं पेआ, क्योंकि ब्रजवासी भगवान कृष्ण दी शरण विच न, और जेह्ड़ा भगवान दी शरण लेई लैंदा ऐ, ओह्दा कोई कुछ नहीं बिगाड़ी सकदा। तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नमः। जेह्ड़ा भगवान दी शरण लेई लैंदा, ओह् तिन्न प्रकार दे तापें दा हरण करी लैंदा। अज्ज इंद्र दी प्रकोप कोला भगवान ने ब्रजवासियें दी रक्षा कीती। इंद्र ऐरावत हाथी उप्पर चढ़ियै प्हाड़ै दे उप्पर हाथियै गी नचान लगा कि प्हाड़ गली गेदा होना ऐ ते मैं उप्पर चढ़ियै नच्चना, एह् प्हाड़ै समेत सारे थल्लै दबोइयै मरी जाङन। पर जित्थै एड्डे बड्डे गिरिराज दा कोई वजन नहीं सेही होया ते ओह् ऐरावत और इंद्र दा किन्ना गै भार पौना हा। जिसलै नेईं कोई पेश चली ते इंद्र भगवान दे पैरें पेई गेआ, लम्मे पेइयै मत्था टेकेआ, साष्टांग प्रणाम कीता और 10 श्लोक कन्नै भगवान दी स्तुति कीती। आखन लगे, "प्रभु, मैं तुसेंगी पहचानी नहीं सकेआ, मेरे कोला बड़ी भारी गलती होई, मी क्षमा करी ओड़ो।" भगवान ने इंद्र गी माफ करी ओड़ेआ। आखन लगे, "इंद्र, तेरी गलती ते है, लेकिन इस गलती कन्नै मेरियां प्यारियां गमां, मेरे प्यारे ग्वाले, एह् गमां ग्वाले बछड़े ब्रजवासी 7 दिन तेरी गलती दे कारण मेरे बिल्कुल नजदीक आई गे, क्योंकि मैं इंदी खातर आए दा हा, इंदे प्रेम दे वशीभूत होइयै मैं मथुरा छोड़ियै गोकुल च आया हा। अज्ज इंदी बदौलत, अज्ज इंदी बदौलत मैं जेह्ड़ियां लीलां करने लेई आया हा, 7 दिन इंदा मिगी सानिध्य प्राप्त होया।" राम राम। स्वागत है, स्वागत है। बड़ी दूर से पधारे हैं। इधर आ जाओ, आगे आ जाओ, इधर आ जाओ, बहुत जगह पड़ी है। इक घगवाल दा सज्जन आया, इक घगवाल दा। बड़ी बड़ी कंपनी दे मैनेजर न, ओह् पता नहीं कुत्थूं इ'नें सीआईडी लग्गी। 2 हफ्ते पैह्ले इंदे ग्रां दी कथा इ'नें टाइम लैते दा हा, पर कुछ विघ्न पेई गेआ, कोई मातमदारी होई ते आखन लगे अग्गें टाइम देई ओड़ो, ते अगलियां कथां बुक हियां। तो मैंने आखेआ हून अग्गें टाइम नहीं, हून नमें साला पर रक्खो। तो पूरे विद फैमिली आए न घर दा, देवी जी भी आई दी न, ओह् भी J&K bank विच सर्विस करदे, बच्चे पढ़दे। तो अज्ज पता नहीं इ'नें कि'यां छुट्टी बनाई लेई। अच्छा, अच्छा, कन्नै देवी दे दर्शन, कन्नै रीढ़ें दा फेरा, कन्नै कथा सुनी लैनी ऐ और कन्नै लाग्गै साली दा घर ऐ। हां, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। दोए कम्म होई गे ना। इसी गै आखदे कन्नै देवी दे दर्शन, कन्नै रीढ़ें दा फेरा। कटरै जाइयै रीढ़ां बी बेची आए, उप्पर जाइयै दर्शन बी करी आए। अज्ज साढ़ी बी सलाह बना दी ऐ, देवी दे दर्शन कन्नै रीढ़ें दा फेरा। एह् मुड़ा हर संगरांदी जंदा ऐ। तो पिछली संक्रांति च कथा साढ़ी कटरै ही चला दी। तो पिछली संक्रांति कोला सानू भी लेइयै कटरे, आखन लगे कटरा आए दे ओ, ते अस हर म्हीना आने ते चलो दर्शन करी आओ। रातों रात गे, दर्शन करियै सवेरै पुज्जी गे। तो अज्ज एह् आखा दे कल संक्रांति ऐ, अज्ज चली जन्ने, रातीं रातीं दर्शन करियै ते सवेरै तड़के इत्थै पुज्जी जागे। हून फुल त्यारी साढ़ी बनियै गेदी ऐ, बाकी मां भगवती जानै, चिट्ठी पाई दी होग ते दर्शन होई जाने, ते नेईं हो ते कोई विघ्न पेई जाना। ओह्दी किरपा बगैरा गल्ल नहीं बनदी ऐ। मैं गल्ल करा दा हा, इंद्र भगवान गी नहीं पहचानी सके। ओह् सुर्ग दा राजा सुख भोगने दे बावजूद परमात्मा गी समझी नहीं पाया। भगवान दी स्तुति कीती, आखदे, "प्रभु, मैं सुर्ग दा उपभोग भोगी भोगियै मेरी मति भ्रष्ट होई, मैं तुसें गी पहचानी नहीं सकेआ। अज्ज दा बाद च सुर्ग दे सिंहासन गी मैं पानियै दी टूटी छोड़ी त्यागेआ। अज्ज दा बाद च सुर्ग दा सिंहासन, मी नहीं एह् सुख चाहिदा, जेह्दे विच तेरा नां गै भुल्ली जा, उस सुख गी मैं चुल्हे पां, मी नहीं चाहिदा ओह् सुख। मैं ब्रज मंडल च रेहियै इ'नें ब्रजवासियें दे घरों मधुकरी मंगियै खाई लैगा, टुकड़ा मंगियै खाई लैगा, और तुआड़ी शरण च रेहियै मैं तुआड़ा गुणगान करना चाहना।" जिसलै इन्नी गल्ल बोली, भगवान ने इंद्र गी आखेआ, आखन लगे, "मड़ा, तुगी ब्रज विच रौह्ने दी कोई जरूरत नहीं, जेह्ड़ी तेरी ड्यूटी लग्गी दी ऐ, उस ड्यूटी गी निभा। तू सुर्ग दे सिंहासन गी संभाल। मेरा आशीर्वाद ऐ, और जेह्ड़ा तुगी ओह् सुर्ग दा सुख वैभव मिले दा ऐ, उसी मेरा प्रसाद समझियै ग्रहण कर। और तू अगर ऐसा करगा ना, सुर्ग विच रौंह्दे होए भी तुगी ब्रज मंडल दी याद बनी रौह्ग, तुगी ब्रज दी याद औंदी रौह्ग।" इंद्र माफी मंगियै सुर्ग विच चली गेआ। अज्ज ब्रजवासी दी अक्ख खु'ल्ली। ब्रजवासी सोचन लगे, "अस कृष्ण गी इ'यां गै समझदे हे, एह् ते कोई बड़ी बड़ी हस्ती लगदी ऐ, बड़ी बड़ी सुप्रीम पावर लगदी ऐ, जिसी सुर्गा दा राजा भी आइयै लम्मे पेइयै मत्थे टेका दा, अस इसी सधारण ग्वाला समझा दे हे।" ब्रजवासियें गी लगदा ऐ कि गिरिराज ते इ'नें गै उठाए दा हा, पर एह्दे अंदर इन्ना बल कुत्थों आई? भगवान कृष्ण गी ब्रजवासी पुछदे, आखदे, "कृष्ण, तेरे विच इन्ना बल कुत्थों आया? तेरे च इन्नी ताकत कुत्थों आई कि जेह्ड़ा गिरिराज तू कनिष्ठा उंगली पर उठाया?" भगवान आखदे, "मक्खन चोरी करी करियै जेह्ड़ा खादा ना मैं, उस मक्खन गी खाने कन्नै मेरे अंदर इन्नी ताकत आई कि मैं गिरिराज गी कनिष्ठा उंगली पर उठाया।" ब्रजवासी आखदे, "एह् गल्ल मनोनी नहीं, क्योंकि मक्खन चोरी ते असें भी तुआड़े कन्नै हे, असें भी मक्खन खादा, फिर साढ़े अंदर इन्ना बल क्यों नहीं आया?" तो भगवान आखदे, "कुछ माखन से बल बढ़ो, कुछ गोपियन करी सहाई।" किश माखन कन्नै ताकत आई, बाकी किश तुसें मेरी मदद कीती। कुछ माखन से बल बढ़ो, कुछ गोपियन करी सहाई। राधा रानी की कृपा से मैंने गोवर्धन दियो उठाई। एह् राधा रानी दी कृपा कन्नै चकोई ऐ, नेईं ते मेरे बिच इन्ना बल कुत्थै? किन्नी बड़ी सोचने आह्ली गल्ल ऐ। सारी लीला उ'नें आपे करी लेई और नां कोह्दा लाई ओड़ेआ? दूएं दा। तुसें मेरी मदद कीती ते तां एह् गिरिराज चकोया। राधा रानी दे आशीर्वाद कन्नै चकोया। भगवान ने एह् निं आखेआ कि में कीता। में बोलदे ही निं भगवान कि में कीता। और साढ़ा कोई कम्म होई जा ना, शैल कम्म होई जा ते अस आखने आं, "एह् ते में कीता, में नेईं होंदा ते कम्म थोड़े होना हा। में ते टब्बरै गी सब चला दा, में ते परिवार गी पाला दा, में नेईं होंदा ते इ'नें भुक्खे मरी जाना।" ओ शुक्र कर भगवान ने तुगी इत्थू जोगा बनाया ऐ, तू में बिच्चा कड्ढी ओड़, तुगी ते खाली भगवान ने माध्यम बनाया ऐ।